मेरा नाम मनीष गर्ग है, बेसिकली चंडीगढ़ से हूँ और वैदिक मिशन को पूरे इंडिया में प्रमोट कर रहे हैं। हर घर को हेल्दी बनाना है और उस मिशन के अंदर हमें एक भैया मिले जिनको हमने वैदिक के बारे में बताया और हम जानेंगे इनको क्या प्रॉब्लम थी और उनकी क्या प्रॉब्लम ठीक हुई है, उनका नाम क्या है। हाँ जी भैया। मेरा नाम आकाश है और मैं यूपी अलीगढ़ से रहने वाला हूँ। अभी मानेसर में रहता हूँ और मुझे गैस की प्रॉब्लम थी, तो मैं गैस इसको 2 महीने खाने के बाद वैदिक को मुझे काफ़ी ज़्यादा आराम है। और उसके बाद मेरी मैडम को भी सांस की प्रॉब्लम थी, उसको भी मैंने खिलाया, आज वो भी ठीक है, पूरी तरह से कोई दिक्कत नहीं है। और इसको बाकी भी लोग इसको ले सकते हैं इस चीज़ के लिए। थैंक यू।